हेलो किड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अनुशी किड्स वर्ल्ड। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे एनिमल्स एंड देयर बेबीज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। डॉग के बेबी को पपी कहते हैं। पिग के बेबी को पिगलेट कहते हैं। कैट के बेबी को किटन कहते हैं। हॉर्स के बेबी को फोल कहते हैं। डक के बेबी को डकलिंग कहते हैं। काऊ के बेबी को कॉफ कहते हैं। डियर के बेबी को फॉन कहते हैं। लॉइन के बेबी को कब कहते हैं। डंकी के बेबी को फोल कहते हैं। शीप के बेबी को लैम्प कहते हैं। रैबिट के बेबी को वनी कहते हैं। गोट के बेबी को किड कहते हैं। एलिफेंट के बेबी को कॉफ कहते हैं। टाइगर के बेबी को कब कहते हैं। कैमिल के बेबी को कॉल्फ कहते हैं।